क्या हो अगर एक दिन सारे रंग जिंदा हो जाएं और वो तुम्हारे साथ पिकनिक मनाने चल पड़ें? एक धूप भरी सुबह बनी और बोबो ने फैसला किया कि आज वो जंगल के किनारे वाली घास पर पिकनिक मनाने जाएंगे। बनी ने अपने छोटे से रंगीन बैग में सैंडविच, बिस्किट और रंगीन पेंसिलें रखीं, जबकि बोबो ने जूस के 2 बड़े कार्टन, एक चटाई और गेंद साथ ली। रास्ते भर वो पुरजोश थे और बातें करते जा रहे थे कि आज कुछ खास जरूर होगा। अचानक हवा में हल्की सी चमक फैली और आसमान पर नन्हे नन्हे रंग नाचने लगे। बनी ने हैरत से कहा, क्या रंग भी नाच सकते हैं? तभी लाल रंग आगे आया और बोला, हम सिर्फ नाचते नहीं, बात भी करते हैं। आज हम तुम्हारे साथ पिकनिक मनाने आए हैं। बोबो की आंखें खुशी से खिल गईं और वो बोला, वाह, ये होगा सबसे रंगीन पिकनिक। सब ने मिलकर दरख्त के नीचे चटाई बिछाई। नीले रंग ने आसमान को और भी गहरा नीला कर दिया, पीले रंग ने सूरज को मजीद चमका दिया और हरे रंग ने घास को नरम मखमली कालीन जैसा बना दिया। बनी ने तस्वीरें बनाना शुरू की तो रंगों ने उसकी मदद की। लाल रंग से सेब जगमगा उठा, जामुनी रंग से फूल खुशबू देने लगे। बोबो ने गेंद उछाली तो नारंगी रंग गेंद के गिर्द घूमकर उसे रोशनी का गोला बना गया। सब हंस पड़े। रंगों ने बच्चों को सिखाया कि हर रंग की अलग पहचान है। लाल हिम्मत देता है, नीला सुकून, पीला खुशी, हरा उम्मीद, जामुनी ख्वाब और नारंगी जोश। बनी ने नरमी से पूछा, क्या हम हमेशा दोस्त रहेंगे? रंगों ने चमक कर जवाब दिया, जब तक तुम मुस्कुराना और दूसरों को खुशी देना नहीं छोड़ोगे, हम तुम्हारे साथ रहेंगे। खाने का वक्त आया तो हवा में बिस्किट और फलों की खुशबू फैल गई। रंगों ने खुद को मुख्तलिफ शक्लों में बदल लिया, कभी तितली, कभी कौसे कज़ा, कभी दिल, और बच्चों के इर्द गिर्द घूमते रहे। बोबो ने एक लम्हा रुककर सोचा कि दुनिया कितनी खूबसूरत है जब सब एक साथ मिलकर खुश रहें। बनी ने आसमान की तरफ देखकर कहा, आज का दिन मुझे हमेशा याद रहेगा। ये सिर्फ पिकनिक नहीं, दोस्ती और रंगों का जादू था। शाम ढलने लगी तो रंग आहिस्ता आहिस्ता आसमान में मध्यम होने लगे। जाते जाते वो बोले, हमें बुलाना, हम फिर आएंगे। बनी और बोबो हाथों में हाथ डाले घर की तरफ लौटे, दिल में ये यकीन लेकर कि रंग सिर्फ किताबों में नहीं, दिलों में भी बसते हैं, और जहाँ मोहब्बत हो वहाँ हमेशा रंगों का पिकनिक सजा रहता है।